हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो योर ओन चैनल फॉर यू। अच्छा, आज बेसिकली मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर आप बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो तो कौन कौन से ऐसे जो कॉन्सेप्ट्स हैं, कौन कौन सी चीज़ें हैं जो आपने अपने जहन में रखनी है। मींस क्या आपने प्लिंथ लेवल के बारे में क्या जहन में रखना है, डीपीसी के, एग्रीगेट के, जियोलॉजिकल कंडीशन के, अगर कंक्रीट पोरिंग हो रही है, ब्रिक की शटरिंग जो है यूज़ हो रही है, उस चीज़ को क्या चीज़ आपने जहन में रख के सुपरवाइज़ करवाना है ताकि आपके पास उस चीज़ के एरर ना पेश आए। सो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो और वीडियो ज़रूर लाइक करो। अच्छा, सबसे पहले मैं बताता जाऊँ कि इस साइड में आपको लिखता जाऊँगा हेडिंग में, साथ साथ में बुलेट्स में आपके पास आपको साथ साथ लिखवाता जाऊँगा कि उसके बारे में चीज़ क्या होती है वो। अब देखो, दो चीज़ें हमारे पास यूज़ होती हैं, एक डीपीसी, एक प्लिंथ लेवल। सबसे पहले बात करते हैं डीपीसी की। अब डीपीसी हमारे पास क्या होती है, डीपीसी में आपने क्या चीज़ का ध्यान रखना है। अब डीपीसी बेसिकली हमारे पास होती है डैम्प प्रूफ कोर्स। डैम्प प्रूफ कोर्स। अब डैम्प प्रूफ कोर्स हमारे पास ये क्या होता है, अब इसमें हमारे पास ये हम प्रोवाइड करते हैं एट प्लिंथ लेवल। जो हमारे पास घर का प्लिंथ लेवल होता है वहाँ पे प्रोवाइड करके हम ऊपर जो है ब्रिक मैसनरी या जो भी आप यूज़ कर रहे हो, ब्लॉक्स यूज़ कर रहे हो, आप कंस्ट्रक्शन करवाते हैं। अब इसमें हमारे पास रेशियो कौन सी रेशियो यूज़ होती है, 1:4 की रेशियो यूज़ होती है, जो हमारे पास M15 होती है बेसिकली ज़्यादातर। और इसमें हम ऐड करते हैं वाटर प्रूफिंग कंपाउंड यूज़ करते हैं। वाटर प्रूफिंग कंपाउंड जो बेसिकली हम पेडलो और चीज़ें जो यूज़ करते हैं। अब उसका बेसिकली हमारे पास मकसद क्या होता है कि जो आपके पास कैपिलरी राइज आ रहा है, नीचे से वाटर जो मूव आउट हो रहा है ऊपर की तरफ, वो इंटरनल स्ट्रक्चर में ना जाए। मींस कि आपके पास जो बिल्डिंग के अंदर जो ब्रिक मैसनरी की वॉल्स बनी हुई हैं वहाँ पे पानी पेनिट्रेट करके ना जाए और फिर वो सेम आ जाती है। सेकंड, प्लिंथ लेवल में आपने क्या चीज़ नोट करनी है, प्लिंथ लेवल। अब प्लिंथ लेवल आपके पास, प्लिंथ लेवल मस्ट बी above to the natural ground level। अब आपके पास ये ग्राउंड लेवल है, ये जो आपको नज़र आ रहा है, आपने बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन करवाई, आपने प्लिंथ लेवल ग्राउंड लेवल से हमेशा ऊंचा रखना है, फिर आपने उसके ऊपर ब्रिक मैसनरी का वर्क जो भी करना है। सो प्लिंथ लेवल हमेशा ग्राउंड लेवल से ऊंचा होना चाहिए, इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है। थर्डली, एग्रीगेट्स। एग्रीगेट्स जो हैं ये सब मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़, बिकॉज अगर एग्रीगेट आप पोर्स यूज़ कर लोगे, पोर्स aggregate was not to be used। अगर आप पोर्स एग्रीगेट यूज़ कर लोगे तो वो उसके अंदर बेसिकली सुराख होते हैं जो वाटर को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। वाटर को एब्जॉर्ब करने की वजह से हमारे पास जो स्ट्रेंथ होती है वो रिड्यूस हो जाती है। सो अगर आप पोर्स एग्रीगेट यूज़ करते हो, पोर्स एग्रीगेट रिड्यूस स्ट्रेंथ। सो आपने एक चीज़ का ध्यान रखना है कि अगर जो आपके पास एग्रीगेट यूज़ हो रहे हैं कंस्ट्रक्शन में, वो पोर्स नहीं होने चाहिए, मीन्स उनमें सुराख नहीं होना चाहिए ताकि वो वाटर एब्जॉर्ब ना कर सकें। थर्डली, अगर हम बात करें जियोलॉजिकल कंडीशन आपकी क्या, अब जियोलॉजिकल कंडीशन अब इसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट हमारे पास आता है, जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक समझ लो कि हमारे पास कंस्ट्रक्शन की बुनियाद होती है। ऑलवेज कंस्ट्रक्ट द हाउस आफ्टर द determination
of the bearing capacity of soil। हमेशा हाउस की कंस्ट्रक्शन बेरिंग कैपेसिटी मालूम करने के बाद आपने करवानी है। जब भी हाउस की कंस्ट्रक्शन करवा रहे हो आपने ये चीज़ मालूम करना है कि आपके पास जो नीचे सॉइल है उसकी बेसिकली बर्दाश्त करने की ताकत कितनी है। उसके बेरिंग कैपेसिटी के बाद हमारे पास डिज़ाइन आता है, फिर हम डिज़ाइन करते हैं कि हमारे पास जो स्ट्रक्चर में कितनी बार यूज़ होगी। अगर वहाँ पे अगर बहुत ही कम है बेरिंग कैपेसिटी, फिर हम पाइल्स प्रोवाइड करते हैं, फिर नीचे डीप में अर्थ तक जाते हैं ताकि हमारे पास जो स्ट्रेंथ है जहाँ पे ज़्यादा है, बेरिंग कैपेसिटी भी सॉइल की ज़्यादा है, वहाँ तक हमारे पास स्ट्रक्चर की फाउंडेशन जाए। सो बेरिंग कैपेसिटी फाइंड करना है, इट्स अ मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट। थर्डली, कंक्रीट pouring in columns। कंक्रीट पोरिंग इन अ कॉलम। अब यहाँ पे आपने एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ का ध्यान रखना है। कंक्रीट नॉट टू बी ड्रॉप्ड अबव 1.8 मीटर। अब जो न्यू सिलेबस है उसमें हमारे पास मेंशन किया हुआ है कि 1.8 मीटर तक आप जो है कंक्रीट पोर कर सकते हो, कंक्रीट को गिरा सकते हो, सेग्रीगेशन अगर नहीं होगी। जो हमारे पास पुराना सिलेबस था उसमें हमारे पास 1 मीटर आया, फिर उसको अपग्रेडेड करके 1.5 मीटर किया, और अब जो न्यू सिलेबस है उसमें हमारे पास मेंशन है कि 1.8 मीटर तक जो है आप कंक्रीट पोर्स कर सकते हो, आपके पास सेग्रीगेशन अगर नहीं होगी, जो न्यू सिलेबस है। सो इस वजह से ये नोट डाउन कर लो कि 1.8 मीटर हो गया है। पहले 1.5 था, फिर 1 था, फिर 1.8 हो गया। फिर हमारे पास एक पॉइंट है, ये आपको समझ आ गई कि जो अपने पास कंक्रीट को ड्रॉप करना है वो 1.8 मीटर से अबव ना हो इन कॉलम्स, ताकि आपके पास सेग्रीगेशन ना हो। Bricks in brick masonry, it's a very again important point. In brick masonry, walls every 30 meter expansion joints was to be provided। एवरी 30 मीटर के बाद जो है एक्सपेंशन जॉइंट प्रोवाइड करना है इन अ ब्रिक मैसनरी में। अब देखो गर्मियों में हमारे पास जो है वो एक्सपेंशन होती है हीट की वजह से, और इस सर्दियों में हमारे पास कॉन्ट्रैक्शन होती है। सो एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन को क्रैक से बचाने के लिए, वॉल्स को क्रैक से बचाने के लिए 30 मीटर के बाद एक एक्सपेंशन जॉइंट प्रोवाइड किया जाता है ब्रिक मैसनरी में, ताकि आपके पास स्ट्रक्चर जो है जब वो एक्सपेंड हो, कॉन्ट्रैक्ट हो, तो आपके पास क्रैक्स ना पैदा हों। और लास्ट वन पॉइंट जो है हमारे पास शटरिंग से रिलेटेड है। अब शटरिंग जो है आप जो यूज़ करने जा रहे हो, शटरिंग वाज स्ट्रॉन्ग इनफ to support the vertical and horizontal loads। अब वर्टिकल्स में हमारे पास आ जाते हैं कि आपके पास जो ऊपर से जो लोड आ रहा है, जिसमें अब डेड लोड आ जाता है, लाइव लोड आ जाता है। अब मैंने एक लोड्स के बारे में भी वीडियो बनाई थी कि
कि हमारे पास जो डिफरेंट टाइप ऑफ लोड्स होते हैं शटरिंग के ऊपर, उसके रिलेटेड भी वीडियो बनाई थी कि हमारे पास जो डेड लोड लाइव लोड आ जाता है उसको होल्ड करने की उसका ताकत हो, कि जो हमारे पास जो मूवमेंट हो रही है, जो हमारे पास जो पंप है कंक्रीट पंप की मूवमेंट हो रही है, कंक्रीट पंप का ऑन ऑफ हो रहा है, डायनेमिक फोर्सेस पैदा हो रही हैं, उसको शटरिंग को बर्दाश्त करने की ताकत हमारे उसके पास शटरिंग में होनी चाहिए। सो ये बेसिकली हमारे पास जो मेन कॉन्सेप्ट्स हैं। अब डीपीसी डैम प्रूफ कोर्स होती है, प्लिंथ लेवल आपने हमेशा नेचुरल ग्राउंड लेवल से ऊंचा प्रोवाइड करना है, एग्रीगेट आपके पास पोर्ट्स नहीं होने चाहिए। सबसे पहले आपने बेरिंग कैपेसिटी फाइंड करनी है जगह की, उसके बाद कंस्ट्रक्शन करवानी है, प्लान डेवलप करना है। फिर आपने बस कंक्रीट जो है वो पोर नहीं करनी कॉलम में 1.8 मीटर अबव से। अगर आपके पास देखो ये कॉलम है, सो कॉलम की शटरिंग आपने 1.8 मीटर से ज़्यादा नहीं करने देनी, क्योंकि आप फिर कंक्रीट जब ऊपर से पोर करोगे तो आपके पास सेग्रीगेशन होगी। फिर आपके पास जो आ जाता है ब्रिक्स का, कि ब्रिक मैसनरी में एक्सपेंशन जॉइंट आपने प्रोवाइड करने एवरी 30 मीटर की लेंथ के बाद। फिर शटरिंग के आपके पास वो स्ट्रॉन्ग इतनी होनी चाहिए कि आपके पास लोड्स बर्दाश्त कर सके। सो बेसिकली ये मोस्ट इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स थे। सो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को प्रेस करो और वीडियो ज़रूर लाइक करो। और कोई भी मसला हो इस वीडियो से रिलेटेड कुछ समझ ना आ रही हो नीचे कमेंट करो, मैं सॉल्व करने की कोशिश करूँगा। सो स्टे ट्यून्ड, बाय बाय, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।